سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون آمنت بالله صدق الله العظيم الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رحمة للعالمين وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا خاتم النبيين حضرات مكرم برادران اسلام زینت محفل مفتی اہل سنت یادگار اسلاف حضرت علامہ مولانا مفتی غلام صدیق بھاروی صاحب جملہ پسماندگان و سوگواران حمد و صلاۃ و سلام تو بعد دلی دعا ہے اللہ وحدہ لا شریک بتصدق زلف مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم بھائی منور حسین کو جنت الفردوس اعلیٰ عرفہ وسیع مقام عطا فرما گئے رب ذوالجلال انہاں دے عالم برزخ اور عالم آخرت دے تمام منازل آسان فرما کے حضور نبی پاک صاحب الاولاد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم دی رحمت کاملہ دا ہمیشہ سایہ نصیب فرما گئے اللہ وحدہ لا شریک نے یہ عالم دنیا اہل ایمان دے واسطے آزمائش دا گھر بنائے احسب الناس ان یترکوا ان یقولوا آمنا وهم لا یفتنون فرمایا کیا گمان کریں ان لوگ جو صاحب ایمان بھی ہوون اور ول بھی انہوں کو نہ آزمایا بنے ایسا نہیں ہو سکتا اس عالم دنیا دے اندر اللہ وحدہ لا شریک نے قدم قدم دے ہوتے صاحب ایمان دے واسطے آزمائشاں رکھیں کامیاب اور کامران وہ انسان ہے جڑا تمام آزمائشاں دے اندر صبر اور استقامت دے نال راوے اللہ تبارک و تعالی نے ایسی جماعت کو دنیا دے اندر بھی کامیابی عطا فرمائیے اور معاشر دے میدان وچ بھی کامیابی عطا فرمائیے جس وقت سالے ہوتے اچانک کوئی مصیبت یا آزمائش آوے تو قرآنی کلمات طیبات جڑے اسا پڑھتے ہیں اللہ دے پاک قرآن نے وہ بطور علامت ذکر فرمائیں کہ صابرین دی علامت کیا ہے فرمایا الذین اذا اصابتهم مصیبہ جس وقت انہوں دے کول کوئی مصیبت آزمائش آ کے پہنچ دیئے وہ آزمائش دنیاوی آزمائش مال و دولت دی آزمائش مال تجارت دی اندر خسارہ ہے یا عالم دنیا تو کوئی اپنا دوست کوئی سجن ٹر گئے تو جس وقت بھی انہوں دے کول کوئی آزمائش آ کے پہنچ دیئے تو جڑا صاحب ایمان ہے قالو وہ اپنی زبان نال آہدن انا للہ و انا الیہ راجعون صرف یہ چیز تو اللہ دی نہ ہے جڑی چیز رب ذوالجلال نے سارے کو واپس گن کی دیے بلکہ صاحب ایمان آدن اساں بھی اللہ دے واسطے ہیں یعنی سادہ مالک بھی اللہ ہے اج او اللہ دی بارگاہ وچ پہنچ گئے تو لہٰذا کل اساں بھی اپنے رب دی بارگاہ دی طرف لوٹ کے ونجن والے ہیں انہاں کلمات طیبات دے اندر انسان اقرار کریں دے اس دے اندر صبر بھی ہے استقامت بھی ہے اور نال جڑی انسان دی حقیقت ہے اس حقیقت دا اقرار ہے پہلے تا انسان اپنے عقیدے دا اظہار کریں دے انا للہ
हर साहिब ईमान की जिंदगी का यो मकसद होना चाहिए और ये वजह है कि कलिमात तैयबात असा पढ़ते तो सारे है लेकिन इन कलिमात तैयबात के उत्ते अमल चंद लोग ही कर सकते हैं। इन कलिमात तैयबात के उत्ते अमल का मकसद है कि इंसान जजा फजा ना करे आजमैश की आमद के उत्ते इंसान रब्बे जुलजलाल की ना शुक्री ना करे कोई भी आजमैश आप पहुंचे तो साहिब ईमान देने जुमले का मतलब क्या है इन्ना लिल्लाह ऐ मालिक अगर ते माल मेरे को वापस गिन दे तो सिर्फ माल का तू मालिक तने मैं ही मालिक के तेरी मर्जी है तू मेरे को वापस गिन दे अगर कटौत के अंदर मेरी जमीन चली गई है तो मालिक सिर्फ तू ही जमीन का मालिक तने मैं भी तो तैना हूं मेरी जान का मालिक भी तू आप है इन्ना लिल्लाह मैं तो सारा तेरी जात के वास्ते हूं अगर आलम दुनिया तू मेरा भाई चला गए तो सिर्फ भाई का मालिक तो तू नहीं बल्कि मेरा मालिक भी तू वादा उला शरीक है अगर बेटा आलम दुनिया तू रवाना हो गए तो साहिब ईमान सब्र इस्तेकामत के नाल जुमला दे इन्ना लिल्लाह ऐ मेरे मालिक तू सिर्फ मुनफर हुसैन मेरे बेटे का मालिक तो ना हमें तू तो मेरा ही मालिक है मेरी जान के उत्ते भी तेरा कब्जा है तेरे कब्जे कुदरत के अंदर मेरी जान है और तू ही मेरा मालिक है और जिस पासे मेरा बेटा टुर के चला गए वो तो हकीकी जहान है उस पासे तो हर गए बंदे यानी इंसान है कि भी आख सकते मालिक कोई आदमी दुआ कर सकते मालिक मेरा बेटा मेरे को वापस कर नहीं साहिब ईमान आदे मालिक मैं भी तय रहा जिस पासे मेरा बेटा टुर गए एक दिहाड़े मैं भी टुर के तेरी बारगाह के अंदर हाजिर हो बंद रहे साहिब ईमान की अलामत है असा गौर इस गल करने जेड़ा जुमला असा अपनी जुबान के नाम दोहरे ने खबर पहुंची कि फला आदमी विसाल कर गए असा है कि इन्ना लिल्लाह व इन्ना इलैहि राजिऊन फला सजन विसाल कर गए हर दी जुबान के उत्ते जुमले हो गए लेकिन ने कलिमात तैयबात के उत्ते असा गौर कितना किता है याद रखे ये गुलखानी दे महाफिल एहसान सवाब दे महाफिल ये तो सब दुआए मगफरत करनी उत्ते महाफिल फिक्र आखरत दे महाफिल है यानी असा अपनी जात का मुहासबा करने टुरन वाला जरा टुर के वेदे दरअसल उसकी मौत पिछलियां दे वास्ते पैगाम होनी है जरा आदमी आलम है दुनिया तो टुर के नौजवान दे वास्ते पैगाम है अगर बुढ़े कोई मौत आंधी तबल ये नौजवान तो दुनिया तो ना बैदा टुरन वाला जरा इंसान है जरा आलम है दुनिया तो रवाना होते वाले देन दे वास्ते उसकी मौत पैगाम है रिश्तेदार दे वास्ते उसकी मौत पैगाम है अपने दोस्तों के वास्ते उसकी मौत पैगाम है जरा इंसान अपनी जवानी के उत्ते धन के दौलत के उत्ते माण करके इंसान को इंसान नहीं समझता जरा इंसान गुनाह की नीयत करके टुरदा वधे और ये समझते कि मैं आखिरी वक्त के अंदर तौबा कर गया इंसान उसके वास्ते मौत पैगाम है संबिल बन मौत का वक्त अल्लाह के हां मुतैया ने मगर ते को नहीं पता हो सकते तो अपनी जिंदगी की आसाइश के आराम के वास्ते खरीदो फरोख्त वास्ते वेदा पियो में वक्त अजल आवे तू नहीं जानता सिर्फ तेरा मालिक ही जानता है ते को नहीं पता पिछलियां दे वास्ते बहुत बड़ा पैगाम होंदे इस वास्ते फिक्र आखरत दी ये महाफिल होंगे आलम दुनिया तो रवाना होवन वाला उसके वास्ते सब दुआ मंगड़िए लेकिन असा ये सोच रहे कि असा कितनी तैयारी की थी जेड़े सफर दे उते सफर मुका के और टुर गए अगले जान का सफर शुरू हो गए असा भी उही सफर दे रही है नबी पाक अलैहिस्सलाम ने अपने गुलाम हजरत अब्दुल्ला बिन उमर पाक के मुंडे उते हाथ रख के फरमाया जेड़ी मुंडे उते हाथ रख के झंझोड़ के वो गल कीती वेंदी है जेड़ी गल बहुत ज्यादा अहमियत की हामिल होगी प्यारे महबूब ने फरमाया कुन फिद दुनिया कअन्नक गरीब ए मेरे गुलाम दुनिया के अंदर इस तरीके दे नाल रहे गोए के तू मुसाफिर है औ आबिरो सबील या इन समझ के तेरी तेरी गाड़ी दो के तू सवार है वो अपनी मंजिल की तरफ चल पई है तू इस दुनिया के अंदर इस अंदाज के नाम रहे कि तू मुसाफिर है और तेरा सफर कई टाइम भी खत्म हो सकते है और मुसाफिर कई किस्म दे को मुसाफिर है जिंदा रास्ता रीठा हो जरा कराची पहले किया हो टाइम देख के समझ वे दे चार घंटे बाकी है त्रे घंटे बाकी है एक घंटा बाकी है जरा रीठा होया इलाका है उनके सफर का मामला जुदा है मंजिल का जरा राई है उसको पता है कि मेरे सफर के विचू कितने घंटे बाकी है लेकिन जड़ी मंजिल जो तुसा ते असर आई है अपने रब की बारगाह की तरफ लौट के बजने मौत सारे उत्ते एक दिहाड़े आमनी है ये जरा सफर है इस सफर का सबको पता ही कोई नहीं कि सफर की मंजिल कितनी है कितनी मंजिल कर चुके हैं
कितनी मंजिल बाकी है, कितने स्टाप असा गुजार चुके हैं, कितने स्टाप बाकी है, कितने सामा असा गुजार चुके हैं, कितने सामा बाकी है। ये तो उस सफर है कि जिस सफर का तो आपको सबको अंदाजा ही नहीं, तो आपको सबको वक्त के मुतालिक पता ही नहीं। तो लिहाजा अगर कोई आदमी बेगाने इलाके का मुसाफिर होवे, सफर पे आकर रहना होवे, तेज रफ्तार सवारी दे उते सवार है, तो तुस हजरात दे देवे कि अपना सामान कुंज के बांधे, भले 50 किलोमीटर देर क्यों ना होवे, हर स्टाप दे उते पुछते क्या वो स्टाप आ तो नहीं किया, लेकिन चूंकि अपनी मंजिल को अखी नाल मुशाहदा नहीं किया होता, इस वास्ते हर स्टाप दे उते वो समझते क्या मेरा इयो स्टाप तो नहीं, क्या मेरा इयो स्टाप तो नहीं, इस वास्ते उबाला बांधे क्योंकि पता ही नहीं अपनी मंजिल का। लिहाजा जेले मंजिल का पता ना होवे, जेले दुनिया तो कोई दोस्त टुरदा पे होवे, तो इंसान उवेले समझ वंजे क्या मेरा भी यो मंजिल तो नहीं, मेरा स्टाप यो तो नहीं, अगला स्टाप मेरा तो नहीं, मेरे घर के विच मेरा बेटा टुर गए, और अगली मंजिल मेरी करीब तो नहीं, आलम दुनिया तो फला सजन टुर गए, हाँ तो सारे नाल दा हा भी सियत मन सलामती भी गई आजा भी सलामतन, कोई ब्लड प्रेशर का मरीज कोई नहीं, कोई शुगर कोई नहीं, कई किस्म की कोई तकलीफ ना है, लेकिन ओंदी जो मंजिल आ गई है वो तो स्टाप आ गए, आलम दुनिया तो रवाना हो गए, तो हो सकते अगला स्टाप मेरा होवे। ये नबी पाक दे फरमान दा मतलब कि दुनिया के अंदर इस अंदाज ना रहो कि तू सब मुसाफिर ही वे, तुम्हारी गाड़ी चलती पई है, कहे मकाम दो ते भी रुक सकती है, और ये मरण तो बाद इंसान पहुंचता कितना है, आप रब दी बारगाह दे अंदर पहुंच लेंदे। और मुसाफिर होवन दा दूजा जेड़ा मतलब है इस हदीस पाक दे अंदर इन्ना लिल्लाह दे नाल जो मुताबकत है, कुन फी दुनिया का अन्ना का गरीब, फरमाया दुनिया दे अंदर तुसा मुसाफिर बन के रहो, इस वास्ते कि आलम दुनिया साडा वतन असली नहीं, एक ही आलम दुनिया के एतबार दे नाल वतन दी तकसीम, ये वतन असली क्या है, वतन इकामत क्या है, लेकिन ही आलम आखरत दे एतबार दे नाल मैदान माशर रब दी बारगाह दे अंदर हाजिर होवणे उहदे हिसाब नाल सदा वतन असली केड़ा है। याद रखे सदा वतन असली आलम दुनिया नहीं, वतन असली आलम आखरत है, अस आलम आखरत की तरफ लौट के बंजड़े। और जरा मुसाफिर कई शहर के अंदर बतौरे मुसाफिर रहा पिया हो, कमाम की गर्ज ना बहदे, पढ़ाम की गर्ज ना बहदे, वो मुसाफिर क्या करेंगे, उत बन के बिल्डिंग खड़ी कर देते, उत बन के जो कमा दे उत ही बह के खाते, जरा आदमी अपने बाला की रोजी वास्ते घर छोड़ के गया वे बैर मुल, उनका वतन असली नहीं, वतन असली उदे ही इस सरजमीन पाकिस्तान दी, और उथे ही बह के कमावे, उथे ही बह के खावे, उथे ही कमावे, उथे ही खड़ के लावे, अपने बाल की तरफ वतन असली की तरफ कुछ भेजे भी ना, उनका घर होवे ना, उनका मकान होवे, बस आखिर तो यही होवे डेड बॉडी उदी वापस आ बने, लोग अक्सर अफसोस है बेगाने वतन भी रह गए, मुसाफरी भी कट्टी है, लेकिन बड़ा कुछ नहीं सके, ना घर बना सके, ना कोई प्लाट बना सके, ना कोई अपनी औलाद के वास्ते मकान बना सके, यानी मुसाफिर जरा मुसाफरी की हालत के अंदर रहा दाना की अकलमंद वो मुसाफिर है जरा आके में रोटी पूरी सूरी खा के दाल साग खा के गुजारा करे सा, लेकिन जो कमेसा वतन असली दौते ले सा, अपने बाला दौते ले सा, ताकि वापस लौट के बनने अपने वतन असली दौते, तो लोग इज्जत की निगाह ना देखें, यारो अगर मुसाफिरी कट्टी है तो कम अज कम कुछ बढ़ा के ताए, मेरे महबूब फरमेदन मेरा गुलाम ये आलम दुनिया तेरे वास्ते मुसाफिर खाना है, इस अंदाज नाल जिंदगी ना गुजार के इत ही भी खामने, इत ही कमावने, इत ही सब कुछ करने, पर मैंने आलम दुनिया के अंदर ई रहे जो कमा इथा और ला अपने आलम आखरत दे वास्ते, आलम दुनिया के अंदर कमाओ अपने वतन असली दे वास्ते, आलम दुनिया के अंदर कमाओ और लो आलम आखरत के अंदर, आलम दुनिया तुम्हारे वतन असली नहीं, इस आरजी वतन के अंदर तुसा कमावन वास्ते आए थे, ये आलम दुनिया तो परी खेती है, प्यारे महबूब के फरमान के मुताबिक आलम दुनिया के अंदर जब मुसलमान कमावन के वास्ते आए, और कमावना कहने वास्ते कबर दे वास्ते, कमावना कहने वास्ते आलम आखरत के वास्ते कमावने, तो वाल अस अपने आप को झंझोड़ के देखो अस जुबान नाल ताए के इन्ना लिल्लाह वे मालिक असर तैदे है, अगर बाकी तन अस अल्लाह की जात वास्ते है तो क्या सदा उठन अल्लाह की जात वास्ते, सदा बामन अल्लाह की जात वास्ते गे, सरे शादी ब्याह अल्लाह की जात वास्ते गे, सरे जिंदगी का सांसा क्या अल्लाह की जात वास्ते गे, सरे बच्चा की तालीम क्या उसके अंदर अल्लाह की रजा मकसूद है, सारा बैं शिराक है तिजारत है सारी जिंदगी के मामला जब अस इकरार कीते इन्ना लिल्लाह अस अल्लाह दे है असला मालिक अल्लाह है और अल्लाह की तरफ लौट के वंजने, कबल कितना दिलेर इंसान है जे वंजना भी रब दे कोलो है मगर दुनिया के अंदर रह के रब के हकाम के मुताबिक जिंदगी बसर ही ना करे।
आलम दुनिया के अंदर कमावण दा मतलब है, आलम दुनिया के अंदर नमाज पढ़, ये नमाज पढ़न गोया के आखरत के वास्ते कमावण है। और वल अंदाज देखो दीन इस्लाम कितना भलाई वाला दीन इस्लाम है। आलम दुनिया के अंदर अगर कोई आदमी बेगाने वतन कमावे उन्हें पैसे भेजन का अपना तरीका है, पैसे वतन असली दे पहुंचन, वतन असली दे पैसे आ गए, वल उनका आर्डर आ गए घर बनवाओ, मरी तो मिस्त्री गोले वल घर बनावन, वल नक्शा तैयार करना। याद रखे साहेब ईमान तेरी कितनी बड़ी अजमत है, तेरी कितनी बड़ी शान है, रब्बे जुल जलाल ने हाल ईमान को कितना मकाम अता फरमाए। आलम दुनिया के अंदर तेजरी नमाज पढ़ी है और इस नमाज का जरा अजर है, ये अजर को मुंतकिल करने वास्ते रब्बे जुल जलाल ने मलाइक की ड्यूटी ला छोड़ी है। इतना अकाउंट ए अकाउंट नहीं दुनिया वाले, इतना तेरा पैसा जय हो सकता है। आलम दुनिया के अंदर तेरा भराया होया घर उनका नक्शा गलत हो सकता है, लेकिन नमाजी नमाज पढ़ दे इसका अजर सवाब अल्लाह की बारगाह के अंदर मौजूद है। और कियामत तेरी हाड़े अल्लाह ताला जन्नत के अंदर आली शान को घर अता करे। आलम दुनिया के अंदर अगर कोई आदमी अपना घर गिने कहीं टाउन सोसाइटी के अंदर बन के कानूनी के अंदर बन के पहले दे दे के सहूलत कितनी है, मस्जिद भी है, अस्पताल भी है, रोड भी पक्के है, सेवरे का निजाम कैसा है। मैं तो आलम दुनिया के अंदर नमाज पढ़न का जरा अजर है बतने असली के अंदर अल्लाह वहदा उला शरीक ने ते को घर जरा अता फरमावड़े, और घर कहीं दुनियादार नहीं बनाया, और घर ते अपने नक्शे के मुताबिक नहीं बनाया, बल्कि तेरे मालिक ने तेरे आमाल के मुताबिक जन्नत के अंदर अपनी शान कुदरत घर बना छोड़े। वो घर कितना प्यारा है, जिस घर के अंदर नहर ही नहर है, जन्नत के अंदर घर कितना प्यारा है। इतना तो इंसान चाहते कि जित में घर बनावा करी मस्जिद हो, और मैं ऐसी जगह जाऊं घर बनावा इतना अल्लाह वाले मौजूद हो, मैं जन्नतुल फिरदौस के अंदर नमाज के बदले, रोजे के बदले, हज के बदले, ज़कात के बदले, सबर के बदले, इस्तेकामत के बदले, सबर इस्तेकामत इतना बड़ा मकाम है। अल्लाह तबारक व तआला हर कहे को नहीं अता फरमेंदा, याद रखे सबर और इस्तेकामत का जरा मकाम है। अंबिया किराम अलैहिस्सलाम भी ज़बात मुकद्दसा को शुरू होंगे, अल्लाह तबारक व तआला जेको जितना अजीम मरतबा और मकाम अता करेंगे उसके मुताबिक इम्तिहान, उसके मुताबिक आजमाइशा, बल उसके मुताबिक सबर इस्तेकामत, उसके मुताबिक मकाम रजा। सबसे ज्यादा अगर मकाम रजा और मकाम सबर के उत्ते फैज देखना चाहते हैं तो प्यारे महबूब ने फरमाया अंबिया की जमात है, अंबिया के उत्ते जितने आजमाइश है भी या दुनिया के अंदर कहें तो आजमाइशा कोई नहीं आया। आलम दुनिया के अंदर सबसे ज्यादा आजमाइश है अंबिया किराम अलैहिस्सलाम की जमात के उत्ते, वल अंबिया तो बाद असाब की जमात के उत्ते, नबी हर नबी के घराने के उत्ते आजमाइश है, और उन आजमाइश के उत्ते सबर इस्तेकामत के नाल रामना, सबर करना इस्तेकामत के नाल रामना, इहदा अजर सवाब कितना है। एक आदमी आलम दुनिया के उत्ते रोजे रख दे, आलम दुनिया तो रवाना हो गए, उसका एक अजर सवाब कियामत दे दी दा ये भी है कि अल्लाह तबारक व तआला रोजेदार को अपना दीदार अता फरमे, अपनी शान कुदरत देना मालिक ने अपना दीदार अता फरमावने कल बरोजे कियामत। लेकिन एक वो बंदा आलम दुनिया के अंदर जरा सबर करके बैठे, और सबर भी कैसी जगह दे उते जिसे मुतल्लिक अल्लाह खुद फरमाए तुम्हारे वास्ते माल भी आजमाइश है, औलाद भी आजमाइश है, और जिस बेटे के मुतल्लिक को कादिर मुतल्लिक खुद फरमाए मलाइका की जमात मेरे महबूब का फरमान है। और भाई मुनव्वर हुसैन दे वाले दैन दे वास्ते इस हदीस पाक के अंदर कितने बड़े इनाम का ऐलान है। उस नौजवान ने टुर बजना है आज ना कल आलम दुनिया तो रवाना होना है, आलम दुनिया दे जो एतबार है आलम दुनिया दे मुताबिक तो अच्छा रह गए, उनका जल्दी सफर जो मुक गए, पता नहीं आमन वाला साल सारे वास्ते कैसा है, पता नहीं आमन वाला वक्त सारे वास्ते कैसा है। आज असा उनके वास्ते दुआ मंगण वाले तो बैठे, क्या खबर असा जेड़े वेले मरने हालात कैसे हो सके। आज असा उनकी दुआए मगफरत के वास्ते जमा है, कई सफेद रीस मौजूद है, तहज्जुद गुजार मौजूद है, बाबा दुआ में बैठा मंगदे। और साहिब ईमान बहुत बड़ी सादत वाला नौजवान के जेंदे कुलखानी की महफिल के अंदर उफाज मौजूद है, कुर्रा मौजूद है, उलमा मौजूद है, कितने सफेद रीस ते तहज्जुद गुजार नमाजी मौजूद है। वो तो आलम दुनिया तू वक्त नाल खाता थोड़ा है हिसाब भी थोड़ा है, खाता लंबा है हिसाब भी लंबा है, उम्र 60 साल है तक खाते ज्यादा है, उम्र 70 साल है तक खाते भी ज्यादा है, अगर उम्र 20 साल है तक खाता भी तो छोटा है, अगर उम्र 30 साल है तो उनका दफ्तर भी तो छोटा है। यानी आलम दुनिया के मुताबिक वो तो अच्छा रहेगा, आलम दुनिया तो टूरिया गए, लेकिन आलम दुनिया के उत्ते रावण वाले के वास्ते यकीनन आजमाइश तो है, दिल दे उते चोट है। और याद रखे जुबान दे उते जजा फजा ना होवे, बा वेला ना होवे, अगर अख दे विचू आंसू निकले तो ही को बेसबरी नहीं आदे,
प्यारे महबूब ने खुद अपने लखते जिगर को अपनी गोद के अंदर पाया। आलम है दुनिया तो जिस वक्त मिसाल हो या प्यारे महबूब के अखा बिचू आंसू आए तो साहबा इकराम अली मुरीदवान ने अर्ज की महबूब आप अल्लाह के नबी हो के तुहाडे अखा बिचू आंसू। मेरे महबूब ने फरमाए अखा दे बिचू आंसू निकलने तो शफकत ते रहमत है अपनी औलाद दे वास्ते। जेनी ना शुक्री दा मतलब है अल्लाह की तकदीर दे उते ताला करना, अल्लाह की तकदीर दे उते वाह वेला करना। और सारे शुआराए किराम जेड़े मरसिया वगैरह इस अंदाज बाज पढ़ते हैं उसके अंदर तकदीर दे उते अटैक होंगे, तकरीर तकदीर तक उभा लगे पता है तकदीर है कहते ये मौत का वक्त फड़ावन वाला कौन है। ओ हकीम है हिकमत वाली जात है आमन वाला वक्त हो सकते तेरे मेरे वास्ते अच्छा ना हो गए। उस कादिर मुतलक ने अगर जिंदगी अता की थी तो जिंदगी की मुद्दत भी रब्बे जुल जलाल ने खुद लिख छोड़ी है, लेकिन वो कादिर मुतलक अगर अपने बंदे दे उते आजमाइश रख दे तो उस कादिर मुतलक दा अपने बंदे दे उते रहमत वाला अंदाज भी पढ़ नबी पाक दे फरमान दे मुताबिक। प्यारे महबूब करीम अलैहि तहियतु व तस्लीम आप फरमेंदन जिस वक्त कहें दा बेटा आलम दुनिया तो रवाना होते बाबा जिंदा बैठे बालदा जिंदा बैठिए फरिश्ते वापस वल वेंदन याद रखे एक फरिश्ता नहीं आता, एक फरिश्ता तो मालिकुल मौत है वो तो जिस्म दे विच रूह कढ़न वास्ते है। अगर मरण वाला साहिबे ईमान है तो रहमत वाले फरिश्ते नाल मौजूद है, अगर मरण वाला कोई गुस्ताख है बदअकीदा तो अजाब वाले फरिश्ते नाल है। नहीं वास्ते सादे जियो जी रूह तो वो जे फरिश्ते मालिकुल मौत के नाल अजाब वाले फरिश्ते भी आ गए रहमत वाले फरिश्ते भी आनंद। और मलेका जिस वक्त वापस बल वेंदे नौजवान दी रूह उन्हें जिस्म दे विच बाहर कढ़ी है अल्लाह तबारक व तआला फरमेंदे मेरे बंदे दी रूह कढ़ के वापस आ गए वे। अर्ज करंदे जी हां मालिक वापस आ गए। बल को कादिर मुतलक फरमेंदे हल कबज़तुम समरत अक्वाद अब्दी क्या तुसा मेरे बंदे दे जिगर दे टुकड़े कोंदे कोलो जुदा करके गिनदे वे। देखो हदीस से खुदसी कलाम रब्बे जुल जलाल दा है जुबान प्यारे महबूब दी है और ये जुमले की जुबान इस्तेमाल करेंगे फुला दे जिगर का टुकड़ा दुनिया तो टुर गए पता चलिया के अल्लाह ताला दी जात जो के सब तो ज्यादा अपने बंदे दे नाल प्यार करें दी है। इंसान अपने दिल के अंदर जड़े ख्यालात रख दे एहसासात वो कादिर मुतलक तो उन्हें कोई बेहतर जान दे इस वास्ते वो कादिर मुतलक औलाद तू पा के मगर जड़ा औलाद का दर्द दिते सवाल दे इनको मालिक को दर्द तो जान दे इन वास्ते फरमें दे ए मलेका मेरे बंदे दे जिगर दे टुकड़े को फल को जुदा करके गिन रहे बेटे फरिश्ते आदम जी हम मालिक तेरा हुक्म जो है तेरी तकदीर के मुताबिक वक्त अजल आ गया असा वाकियों की रूह को कब्ज करके गिनना है। वो कादिर मुतलक पूछते फरिश्ते ने कोलो मलाइका दी जमात दे कोलो मेरा बंदा जिन रूह तू से जुदा करके वे मुनव्वर हुसैन उनके वालिदैन क्या आदिया उनका बाबा क्या आदा है तुसा सिरादी बन के बेटे वे रूह कब्ज की थी बेटे की खबर पहुंची है कि बेटा आलम है दुनिया तू चल गए वो आदा क्या है फरिश्ते अर्ज करें मालिक वो तेरी हमद बयान करें दिया वो अपनी जुबान ना ला दिया इन्ना लिल्लाह व इन्ना इलैहि राजिऊन ये है अल्लाह की रजा ये मकाम है रजा वादन मालिक सिर्फ मेरा बेटा तो तेरा नहीं मैं भी तो तेरा ईदा मैं तारजी मालिक हम हकीकी मालिक तो तेरी साथ है ए मालिक तेरी हमद बयान करें दिया तेरी तारीफ करें दिया अल्लाह तबारक व तआला मलाइका दी जमात को फरमा दे अगर वो मेरी तारीफ करें दिया जबकि वो जानी जान है पूछदा ई वास्ते ताकि तो आपको सबको पता चले कि सबर का मकाम कितना है ईदा अजर कितना है। अल्लाह ताला अगर कह दो कि आजमाइश रख दे तो उस आजमाइश के बदले अल्लाह ताला मकाम और मर्तबा कितना अता फरमा दे। और मैं अर्ज करना चाहता हम ही के नमाज के बदले भी जन्नत के अंदर महल है रोजे के बदले भी जन्नत के अंदर महल है जकात के बदले भी जन्नत के अंदर महल है लेकिन हाले नमाजों का सब पता नहीं चलिया कि सर नमाजा काबिल कबूल है कोई ना रियाकारी आ गई है नमाज मुंह तो तुम्हारे में से रोजे के अंदर रियाकारी आज के अंदर रियाकारी जकात के अंदर रियाकारी यानी कहीं भी अमल के अंदर अगर रियाकारी यानी लोगों को दिखावे की नीयत आ गई कुछ शिर्क किस तरह कह देंगे तो मुंह तो उते मारे वैसे और हाले साहब को नहीं पता क्यामत दनी आसी आमिला तो नासिबा तस्ला नारन हामिया कई मुशक्कत करके अमल करने वाले कल बरोज क्यामत दोजख दी भाई सड़दे खड़े हो सकते साहब को नहीं पता नमाजा कबूल होमन का पता हो तो महल का पता हो तो अल्लाह की जात के उते उम्मीद है प्यारे महबूब की शफात के उते माण है लेकिन जेड़ा आदमी आलम है दुनिया के अंदर अमली तौर के उते सबर करके बह वे हदीस पाक के मुताबिक बेटा टुर गया जिस तरह के इस मकाम के उते हदीस पाक के अंदर बिल्कुल मुताबकत मौजूद है बेटा टुर गए वालिद जिंदा मौजूद है बिल्कुल
سارے سامنے موجود ہے کوئی زبان دوتے نہ شکری نہیں کوئی ایسا جملہ نہیں کہ جرا اللہ تعالی دی تقدیر دے خلاف ہوے پورے صبر و استقامت دے نال زبان دوتے دعا ہوے اللہ دی بارگاہ دے اندر اپنے بیٹے دی آخرت سونی دے واسطے یارو کتنا خوش نصیب بیٹے جن دے واسطے بابا غوث مہ کے وقت دعا منگدا بیٹا ہوے کتنا بیٹا خوش نصیب ہے جن دے واسطے گھر دے اندر او ماں جن دے قدماں دے تلے جنت ہے جلے جنت خود آپ جنت دی دعا منگے خود آپ دیکھو اس بیٹے دا مرتبہ اور مقام کتنا ہے اللہ تبارک و تعالی ملائکہ دی جماعت کو فرمے دے میرے انہاں بندیاں دے واسطے جنہاں میری تعریف کیتی ہے ایسے موقع دے اوتے وچ جگر دا ٹکڑا جدا ہو گئے اللہ تعالی فرمے دے انہاں دے واسطے جنت دے اندر گھر بناؤ اور اس گھر دا نام کیا ہے اللہ تبارک و تعالی اس گھر دا نام بیت الحمد رکھ چھڑے دے فرمایا اے جڑا حمد والا گھر ہے میری تعریف والا گھر انہاں بدلی میری تعریف کی تھی جتنا بڑا دکھ ہے جتنا بڑا صدمہ ہے انہاں میں رب دی تعریف کی تھی تے انہاں دے واسطے گھر بناؤ اور گھر دے متھے اوتے کیا لکھنے تو سب لکھ دیو نا اپنی مرضی دے مطابق اپنے اپنے نام تا جڑا بندہ دنیا دے اندر کہیں آزمائش دے اوتے صبر دے نال راوے استقامت نہ راوے ان کو اللہ تعالی جرا گھر عطا فرمے دے گھر بن چکے وہ گھر دے متھے دے اوتے مالک فرمے دے لکھ کھڑو بیت الحمد یہ او گھر حمد والا میرے بندے جڑی میری تعریف کیتی ہے اودے بدلے دے اندر میں مالک نے ایک جنت وچ محل عطا فرما چھو سبحان اللہ نتیجہ کیا نکلا کن فی دنیا کانک غریب دنیا دے اندر مسافر بن کے رہو ایت رہو عالم آخرت دے واسطے کماؤ اگر سارا کوئی دوست اس حالت دے اندر سارے کولو جدا ہو گئے خدا نہ خواستہ کہ انہیں ایک عمل نہیں کر سکے ساکھ اس دے کو سبق حاصل کرنا چاہیے میں کیڑی آرزو دے وچا کہ میں 40 سال تو بعد نماز پڑھ سا سارا بھائی نوجوان دنیا تو چلے گئے سب کو کیا پتا 40 سال دا 50 سال دا کچھ نہیں ہائے واسطے تا اپنی ہمشیرہ دی زمین مزید میں بہا گنا قبضہ کر گنا چلو مرن تو پہلے بھیڑ کو راضی کر کے زمین دیتی ویسا دیکھو کیا پتا اپنی زندگی دے متعلق بیٹی دا حق مار چھوڑی اپنے پتر دینا وراثت کر چھوڑی ہے چلو مرن تو پہلے وصیت کر کے ٹر سکتے کو اپنی موت دا پتا ہے دیکھو اپنی وصیت دے متعلق پتا ہے کیا تیرے علم چے یہ زبان دوبارہ بول سکتی ہے یا نہیں بول سکتی کیا خبر تیری اکھ دوبارہ اپنے عزا کربا دیکھن دی طاقت باقی رہتی ہے یا نہیں رہندی کون فی دنیا کرنا کے غریب دے مطلب ہے باقی تر مسافر بن کے رہے مسافر بن کے زندگی گزار اور ایو مقصد انا للہ دا کہ انسان صرف موت دے ٹائم نہ کہ میں اللہ دے واسطے ہاں بلکہ ہر مقام دے اوتے آ کے مالک میں تے تیری ذات دے واسطے ہاں اپنی زندگی دا ہر عمل اویں کرے جویں اللہ دا پاک قرآن فرماوے اور لج پاک نبی دا فرمان فرماوے سبحان اللہ وہ دنیا دے اندر نہیں کامیاب ہے معاشر دے میدان وچ ہی کامیاب ہے سبحان اللہ حضرات گرامی اللہ تعالی دے پاک قرآن دا قانون لا یکلف اللہ نفسا الا وسعها اللہ تعالی ہر نفس کو اس دے وسعت دے مطابق تکلیف دے دے کہیں دی جان تو ود کے مالک تکلیف نہیں دیندا کہیں دا اوتے آزمائش نہیں لگدا جتنا جنے دل دے اندر غصہ تے اس دے مطابق اللہ تعالی آزمائش عطا فرمے دے لیکن اے دیکھو تواڈے سارے جڑے بیٹے گن او صرف تواڈی ساری فصل نال والدین دے واسطے فصل کچھ ایسے بیٹے ہوندن کہ جڑے ایسے بیٹے ہوندن ساری دنیا دے واسطے او فصل دی حیثیت رکھدن حافظ قرآن بیٹا دنیا تو چلا گئے عالم دین دنیا تو چلا گئے ایسا کوئی معلم دنیا تو ٹر گئے جڑا ایک ایسی حیثیت رکھ دے کہ دنیا جنہاں دے کول آ کے پڑھدی ہے ایسا جڑے ویلے دنیا تو ونے کہ جڑا ہک نہ ہوے پورا گلشن ہوے تو گلشن جڑے ویلے دنیا تو ہک کے ٹر ونجن بغیر اختیار دے ایک کے پتہ ہوے اختیاری طور دے ہوتے اپنا سارا گلشن چاہ کے رب دی بارگاہ دے اندر پیش کرنا ول انہاں دا مقام کتنا ہے تو انہاں دے رضا دا مقام کتنا ہے سبحان اللہ دیکھو جنہ دی ساری اولاد میرے محبوب کریم علیہ الطیب و التسلیم آپ دا خاندان مبارک رب ذوالجلال نے ہر نسبت اپنے محبوب کو نرالی عطا فرمائی ہے محبوب دی کئی نسبت دی اندر بھی کوئی انسان شک کرن والا پیارے محبوب دی کئی نسبت دی اندر اللہ دے نبی کو تان کرن والا کوئی آدمی تحقیر کرن والا یاد رکھے مرتد دے دار اسلام تو خارج ہے پیارے محبوب دی نسبت دے مقام ہے کہ اگر محبوب دے جاسا دے اتھر دے نال لگے ہوئے کپڑے اگر آپ دے کپڑے مبارک کو میلا چاہ کے نبی دے کپڑے کو میلا اللہ یعوذ باللہ تو انسان مرتد دے دار اسلام تو خارج ہے کیوں اللہ دے نبی دے کپڑے کو میلا ہے کیوں ہے
क्योंकि कपड़े की निस्बत अल्लाह के नबी की जात की तरफ हर निस्बत प्यारे महबूब की बराउन बरा है। अल्लाह वहदहु ला शरीक ने यार भी चुन के अता फरमाए, खानदान भी चुन के अता फरमाए, कबीला भी चुन के अता फरमाए, घराना भी चुन के अता फरमाए, घर के अंदर मरकजी हैसियत है अजवाज दी, अजवाज भी चुन के अता फरमाए। मलबेजुल जलाल ने अपने महबूब को औलाद भी चुन के अता फरमाई है, बेटे भी चुनवे, बेटियां भी चुनविया। मलबेजुल जलाल ने दामाद भी चुनवे अता फरमाए, पर अल्लाह वहदहु ला शरीक ने अपने प्यारे महबूब को जो नवासे अता फरमाए, जिन्हें सिर्फ नवासे नहन बल्कि लजपाल नबी दे बेटे भी हैं, मेरे करीम आका दे जन्नती फूल भी हैं, वो भी रब्बुल जलाल ने अपने महबूब को चुनवे अता फरमाए। प्यारे महबूब करीम अलैहि तहियत व तस्लीम ने चूंकि कुरान दे नाल अपनी आहले बैत दा मकाम रखे, फरमाए दो चीजों को लाजम पकड़ा है, कुरान और मेरी इत्रत, तुसा कदे भी गुमराह कोई ना हो सके। यानी महबूब ही के मकाम दे उते दोही चीजा को देखना चाहते हैं सारे प्यारे महबूब, और नाल टिकट मेरे अंदर कदी गुमराह कोई ना हो सके। किताबुल्लाह व इत्रती आहले बैत, अल्लाह दी पाक किताब कुरान मजीद फुरकान हमीद और मेरी इत्रत आहले बैत, इन दो चीजों को हमेशा अपने दिल के अंदर रखाए। एक के साको नसीहत के ईमान सलामत रखने, अगर चांदे वे ईमान की सलामती होवे तो कुरान और नबी दी आहले बैत इना को मजबूती दे नाल पकड़ा है। और एक पास ये भी इशारा अपनी आल औलाद को, ए मेरी औलाद मेरी आहले बैत, ना कुरान तुहाडे कोलो जुदा है ना तुसा कुरान दे कोलो जुदा हो सकदे वे, यानी जब तक तुहाडी जान जान होवे तो उस वक्त तक कुरान को ना छोड़ा है, कुरान दे दामन को ना छोड़ा है, कुरान दे मुतालिक कुरान दे निजाम दे मुतालिक आखिरी दम तक तुसा पहरा देवने। इस वास्ते हुजूर मौला कायनात आप दी जिंदगी को देखो, नबी पाक दे फरमान दे मुताबिक आपने उन लोगों नाल जिहाद कीता कि जिन्हे कुरान मजीद पढ़ के कुरान की तफसीर गलत करें दिया। आप दे दौर दे अंदर खारजियत दे नाल आपने जिहाद कीता कि उन्हें कुरान पढ़ के कुरान का मफहूम तब्दील कीता, कुरान की तफसीर के ताबीर गलत बयान की थी। बल आपकी औलाद की बारी आई है, मैदान करबला दे शाह सवार सैयदुना इमाम आली मकाम हैदर करार दे लख्ते जिगर सैयद अजहरा पाक दे नूरे नजर प्यारे महबूबे करीम अलैहि तहियत व तस्लीम दे बेटे भी हैं, कुरान दे मुताबिक आपका खानदान भी हैं, आप बेशक औलादी अली हैं मगर आप आले नबी हैं, ये खानदान मुस्तफा है, ये मेरे करीम आका दा खानदान आल औलाद है। सैयदुना इमाम आली मकाम आप मैदान करबला पहुंचे जो हैं अपने बचड़े कुर्बान कीतन जान के कुर्बान कीतन मकाम रजाद है उते फैज होके यारो लखा दुनिया दे नौजवान होवन बचड़े बड़े बड़े हसीन और जमील होवन। मैं तुहाडे कोल पुछदा कोई अली अकबर पाक दी जुत्ती दा मुकाबला भी कर सकदे बाद चावण वाला याती हुई ऐसा जवान बेटा हजरत कासिम जैसे शाह सवार हजरत अब्बास जैसे भाई और खुद इमाम अली मकाम मैदान करबला पहुंचे तो कम अज कम इस मैदान करबला दी जंग दा पस मंजर क्या है। आपने मैदान करबला अपने बचड़े कुर्बान कीते क्यों है, असा अपना बचड़ा कुर्बान नहीं कीता, रब ने सारे को गिन कीते, बल भी सारे को सबर नहीं होता, बल भी अख दे विचों आंसू नहीं रुकते, बल भी बाप बेला इंसान दा आहो बुका नहीं रुकता, असा बेटा दिता नहीं अल्लाह की तकदीर के मुताबिक चलिया गए, लेकिन एक बेटा संवार के अपने पुत्रा को संवार के भेजना मैदान के अंदर उसकी वजह क्या है। आपके खुतबात जो करबला वाले हैं आपके खुतबात बड़े मशहूर हैं, अल कामिल के अंदर मौजूद है, सैयदुल्ला इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु आपके खुतबात के विचों अहम खुतबा आप दा ये है। इस वक्त कादसिया के मकाम के आपने खुतबा इरशाद फरमाया, आपने फरमाया कि यजीद और उसके हम ख्याल जरे लोग हैं एक कुरान मजीद दे बागी हो चुके हैं, अहलु हराम अल्लाह इन अल्लाह दी हराम करता चीजों को हलाल कर देते, रब्बुल जलाल ने जिन चीजों को हलाल किया इन उन चीजों को हराम कर देते, ये लोग शरीयत के बागी हो चुके हैं, कुरान मजीद के बागी हो चुके हैं, कुरान मजीद के निजाम के ऊपर हमला करना चाहते यजीद, यजीद की में हमला करना चाहते, कुरान दे नमाज पढ़ो यजीद नमाज नहीं पढ़ता, अल्लाह दा पाक कुरान फरमाए शराब ना पीवो यजीद शराब पी दे, अल्लाह दा पाक कुरान फरमाए कि तुम्हारे ऊपर मां बेटी हमशीरा हराम है, ये मुहर्रमात है, अब दिया भाई रिश्ते गए, मगर यजीद ये चाहते मां नाल भी निकाह होवे बेटी नाल भी निकाह होवे, अल्लाह दा पाक कुरान ये फरमाए कि जुआ ना होवे, लेकिन ये जुआरी बह के जुमे को आम बेटा करें, यानी ये कुरान दा निजाम है, कुरान के निजाम को तब्दील करना चाहती है यजीदी हुकूमत। तो सैयदुना इमाम आली मकाम आपने फरमाया मैं भी जिंदा होवा
جڑے قران تے نبی دے گھرانے ہمیشہ نال راونے میں بھی زندہ ہوں ماں بل بھی قران دا نظام بدلے بل بھی شریعت مطہرہ دا نظام بدلے پر میں قران دا نظام تا قیامت تک جاری راونے کیونکہ سارے نانا جانن خاتم النبیین آپ دی نبوت بھی قیامت تک راونی آپ دا نصاب بھی قیامت تک راونے آپ دا نظام بھی قیامت تک راونے پر میں جو شریعت مطہرہ دا نظام ہے اس نظام کو بچا کے راسا قران کریم دے نظام دے اوتے کہے کو حملہ نہ کرن دے سا تو صاحب نے سو یزید نے جتنے جتن کیتن اج کوئی مسلمان بلے خود شرابی شراب پیندا ہوے ہوے مسلمان شراب پی دے کیوں ہی آکھ سکدے کہ شراب میرے واسطے حلال ہے بدکار بندہ یہ آکھ سکدے کہ بدکاری میرے واسطے حلال کوئی آدمی اس 15ویں صدی دے اندر اس گل دے اوتے تیار ہے کہ اپنی ماں نال نکاح کرے اپنی بہن نال نکاح کرے یہ کہندا فیض کہندا ہے اے سیدنا امام یاری مقام دا فیض سبحان اللہ یہ کہندا فیضان ہے اے سیدنا علی اکبر پاک آپ دی قربانی دا فیضان ہے سیدنا قاسم پاک دی قربانی دا فیضان ہے سبحان اللہ یا محمد دی قربانی دا فیضان ہے حضرت عباس پاک آپ دی قربانی دا فیضان ہے اے سیدنا امام یاری مقام پاک کہ آپ دی قربانی دا یہ فیضان ہے اج جڑا فیضان تورے سارے کول موجود ہے اور عملی طور دے اوتے محبت اہل بیت محبت اصحاب محبت ازواج محبت رسول دا مطلب ہے کہ انا للہ اگر زبان نال آکھے تے بن عملی طور دے اوتے اگر اللہ دے پاک قران نے پتر منگے تے پتر دے توارے سالے کولو قران نے پتر اون نہیں منگے جے میدان کربلا منگیا اگر او وقت بھی آوے تے مسلمان دے وے قران نے آکھے اس واسطے قران تو بعد کے بھئی کیڑی چیز ہے قران تا کتاب ہدایت ہے قرآن ہوئے جن کی خاطر صحابہ کرام نے قربانی دیتے ہیں آل بیت کرام نے قربانی دیتے ہیں اگر وقت آوے انا للہ دا مطلب اے بندے مالک میں تیری ذات دے واسطے تا قرآن اے چاندی اپنا پتر دے پتر قربان تھیمن واسطے نہیں پتر حافظ بناون واسطے پتر قرآن دی تعلیمات واسطے پتر عالم دین بناون واسطے اپنے پتر کو کم از کم ایسا دنیا دے اوتے بنا کے ون محبوب دے فرمان دے مطابق علم نافع دے کے ون کہ اگر تو اکھاں بند کرے تو تیرا بیٹا ایسا ہووے کہ تیرے قرب وچ بیٹھ کے سورۃ یاسین بھی پڑھدا بیٹھا ہووے سورۃ دخان بھی پڑھدا بیٹھا ہووے کہ دنیا دے اوتے پڑھدا تے پڑھیندا رہے ونجے تیری قبر بھی ٹھہرتی رہے ونجے تیرا سلسلہ جاری و ساری رہے ونجے قران کریم نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام آپ دے اوتے نازل ہون والی کتاب کتاب ہدایت یہ نظام ہے یہ نصاب ہے اللہ تبارک و تعالی قران کریم دے تعلیمات دے اوتے عمل کرن دی توفیق عطا فرماوے اور قادر مطلق لوائقین اعزاء قربا کو صبر جمیل اور اس دے اوتے مالک اجر عظیم عطا فرماوے آمین و ما علیہ